हाँ तो भाई लोगों, ये हमारी गाड़ियाँ है। ये वो अगली वाली भी अपनी है, ये अपनी है, ये अपनी है और ये भी अपनी है। और किसी को तो खाना खाकर 8 बजे सो गए होंगे, पर हमारा खाना अभी 12 बज रहे हैं। 12 बजे बन रहा है हमारा खाना। अपना खाना अभी 12 बजे बन रहा है। आप लोग तो खा के सो गए होगे, क्यों भैया? लोग अपनी जानों से लड़ रहे होते हैं। तो उठने का टाइम है, हमारा खाने का टाइम है। हम बताते हैं आपको, टाइम दिखा दे टाइम। ये देखो 12:10 पे हमारे खाना बन रहा है। ये उस्ताद हमारा खाना बना रहे हैं और टायर भी पंचर हो गया था, टायर वायर बनाए। और ये हमारी गाड़ियाँ खड़ी है 4-5 ही। तो कोई ड्राइवर को गलत ना बोले, गलत बोलेगा रोड पे चढ़े जाएगा उसको। चाय भी साथ में चल रही है। और तो भैया मजा ले रहे